हेलो फ्रेंड, टेक्निकल सवेरा में आपका स्वागत है। मैं हूं अहमद कुरैशी। बने रहे मेरे वीडियो के साथ में। आज आया हुआ है लुमिनस का इन्वर्टर 850 वाट। इसका जो प्रॉब्लम है, ये जो पावर बटन है ये ख़राब हुआ है इसका। चलो अपन इसको खोलते हैं। बैक कवर खोल लो इसका। खोलना है ऐसे, ये वाला। लो फ्रेंड, ये निकल गया इसका सामने का पैनल। ये जो है सामने का पैनल इसका। अब जो स्विच है हमारा ये यहाँ का है। ये वाला स्विच है फ्रेंड। ये वाला जो इस वहाँ बैठ सकता है, यहाँ ऐसा बैठ सकता है। इस टाइप पावर स्विच है। चलो अभी इसे अच्छा बिठा लेंगे। चलो फ्रेंड्स, स्विच बिठा लेंगे इसे। इस टाइप स्विच शूटिंग कर लेंगे इसे। कर लिए। अपना ये स्विच बैठ चुका है। अब चलो इसे फिट कर लेंगे। इसको बराबर खांचे में बिठाकर। हेलो फ्रेंड, अपना स्विच बैठ चुका है। वीडियो पसंद आने पे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।